अस्सलाम वालेकुम वशिपाल भाइयों की हाल है। ठीक हो? उम्मीद करना तुम ठीक ठाक हो। तुम वेख रहे हो मेरा रंजा डेयरी फार्म यूट्यूब चैनल। मैं चैनल ते काम तुहाडे वास्ते करदा ताकि तुहाडे तक कुछ फायदा पहुंच सके, तुहानू अवेयरनेस होवे। जो चीज़ां मैं अपने आप ते अप्लाई करना वो मेरे दोस्त भरा जेहड़े ने उन्होंने इन्हां चीज़ां की समझ आ जाए। अजकल गर्मी का सीजन चल रहा है माशाअल्लाह, टैंपरेचर 45-46 चलता है पिया। ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਮਾਲੂਮਾਤੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਤੋੜ ਤੱਕ ਵੇਖਿਆ, ਸਕਿਪ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਤੇ ਗਰਮੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਨਵਰ ਹੀਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਗਰਮੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਰਾੜਾਂ ਲੰਮੇ ਪਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਵੇਖਦਾ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਉਹ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਦੱਸਣਾ। ਅੱਜ ਤੋਂ 3 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ मेरे जानवर जनाब बहुत ज़्यादा गर्मी करते हैं पे, बहुत ज़्यादा गर्मी करते हैं पे, इतनी गर्मी करते हैं पे कि इस मौसम में 40-41 टैंपरेचर जाने मेरे जानवर लम्बे पै जाते हैं, मुँह चरा सट्टन लग पौंदे हैं। फिर मैं उहदे रिसर्च शुरू की जानवरां इहदे विच जिहड़े राड़ा सट्टदे ने पे या गर्मी करदे ने पे इहदा कंट्रोल की होवे। मुख्तलिफ चीज़ां आन, पानी दे फुआरे लाए जान, होर कोई देसी चीज़ां दित्तियां जांदियां, लेकिन वो ये चीज़ां आन जिहड़ियां साडे कोल अफोर्डेबल या साडे कोल इतनियां चीज़ां बर्दाश्त ना होंदियां या साडे कोल एक्सपेंसिव बर्दाश्त ना होंदे। सादा जिहा जिमीदारा सिस्टम भाई। मैं एक बाबा जी मिलिया, मैं कि बाबा यह मसला है। उस आख्या गल ये बचिया अगे दांद वा भी दिया ना हाड़े जेठे सोने बदरे विच असीं उन्हां देसी घ्यो दे छड़दे असीं हाड़े जेठे दे जोड़े विच सख जेठे दे जोड़े विच। ते साडे जानवर गर्मी विच बेशक सौन भी जुत्ती रखी जाए ते गर्मी नान करते। ते मैं आख्या मेरी गल दिल न लगी बाबे दी। मैं आख्या चलो इंज करने बा अपने जानवरां ते अप्लाई करने। मैं जानवरां देसी घ्यो सख जेठे दे जोड़े वे अलहमदुलिल्लाह दे छड़िया। अज 46 टैंपरेचर है ते मेरे जानवर माशाअल्लाह अज भी सुकून में खड़े ने। हुण मैं हर साल विसाखे जेठे दे जोड़े में 2-2 किलो एक जानवर नूं देसी घी दे देना ते मेरे जानवर 45-46-47 टैंपरेचर बर्दाश्त कर जाते हैं। कोई पक्का शक्का लाने की लोड़ नहीं पौंदी। इस तो उत्ते जावे फिर पक्का शक्का या कोई इंदे मसाइल होंदे ने। हुण भी वेख सकदे हो इस वक्त 46 टैंपरेचर है ते जानवर सुकून नाल खड़े ने। ते मेरे चैनल ते नवे आने वाले भरा मेरे चैनल में सबसक्राइब लाइक ते शेयर कर लो ते इंशाअल्लाह इंडिया वीडियो लैके हाज़र होंदा रहांगा। तो मैं कोशिश करांगा तो तुहाडे फायदे दीयां चीज़ां जिहड़ियां ने वो तुहानूं पहुंचांदा रहां। देसी टोटके जानवर दीयां नस्लां किवें ने ये सारियां चीज़ां इंशाअल्लाह ताला तुहानूं इस चैनल तो आइंदा लभण करनगियां। ते मेरे चैनल नूं सबसक्राइब लाइक ते शेयर कर लो ते कमेंट सैक्शन विच अपनी राय